हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एक्सपर्ट बॉय। तो दोस्तों यार, मेरे को पता है यार, ये काफ़ी ज़्यादा टाइम बाद आई है वीडियो, है ना। और यार ये वीडियो थोड़ी अनबॉक्सिंग के ऊपर होने वाली है, ठीक है। अब आप सोच रहे हो यार, ये कितने दिनों से वीडियो डाल क्यों नहीं रहा था, है ना। तो यार एक रीज़न जो है वो है यार, अभी 10th है तो काफ़ी ज़्यादा उसमें मतलब पढ़ाई वगैरह होती है, तो इस वजह से बिल्कुल टाइम नहीं मिल पाता। तो अनबॉक्सिंग वगैरह अगर कुछ होती है तो मैं करके दिखा देता हूँ। और एक मेरी ये वाली वॉच थी जिसकी अनबॉक्सिंग मैं दिखा नहीं पाया था। मैंने वीडियो भी बनाई थी, लेकिन जो इसमें टाइम सेट का मतलब जैसे करते थे वैसा मुझे आता नहीं था कैसे करना है। और उसको सीखने में मतलब मेरे को एक दिन तो लग ही गया था पूरा, मतलब पूरा नहीं, रात के टाइम मैंने वीडियो बनाई थी। तो मैं मतलब रात में 1 घंटा तो कम से कम लग ही गया होगा, क्योंकि कुछ समझ नहीं आ रहा था। और इसकी उसमें भी देखा मैंने गाइड में, लेकिन कुछ समझ नहीं आया। फिर थोड़ी देर बाद खुद ही समझ आया कि कैसे होता है। तो इस वजह से इसकी वीडियो तो आ ही नहीं पाई थी, है ना। और फिर वो डिलीट भी हो गई थी कुछ कुछ पार्ट उसके, तो इस वजह से वो वाली वीडियो तो आई नहीं थी। तो लेकिन अब जो अनबॉक्स करूँगा उसकी वीडियो आएगी, ठीक है। तो अनबॉक्स जो करेंगे वो अपना देखते हैं पैकेज क्या है। वैसे मुझे पता है, लेकिन मैं आपको नहीं बताऊंगा, ठीक है। वो एक सरप्राइज़ है आप सबके लिए। तो देखते हैं कि क्या है अपना पैकेज, और जल्दी से उसे अनबॉक्स करते हैं। और हाँ दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे ना तो इसको लाइक करना, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और कमेंट करके बताना आपको कैसा लगा जो भी गैजेट मैंने मंगाया है, ठीक है। और जल्दी से लाइक करो और चलिए अपने अनबॉक्सिंग करते हैं। तो चलिए दोस्तों, इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। तो देखते हैं पार्सल में है क्या। तो हमने इसको यहाँ से फाड़ दिया है और हमने इसे निकाल लिया है। तो ये एक बिल है इसके साथ, ठीक है। तो साइड रखते हैं इसे, और इसके अंदर है हमारा ये मोबाइल, ठीक है। तो इसका नाम MI A2 है, ठीक है। तो इसको खोल के देखते हैं कैसा है ये। तो हमने इसकी ये रैपिंग निकाल ली है, तो अब इसको खोलते हैं। तो इसको खोलने के बाद यहाँ पे कुछ ऐसा बॉक्स आ जाता है। अब इसको निकालते हैं। तो पहले इसके अंदर जो आता है हमारा कवर आता है। तो ये आप देख सकते हैं एक कवर है, ठीक है। इस पे MI का कुछ लिखा हुआ है, मतलब ये एक यूज़र गाइड है, ठीक है। और इसके नीचे एक कवर है और ये OTG केबल है, ठीक है, जिसमें मतलब हम डायरेक्ट इसमें शायद से इसमें वो नहीं है माइक का ऑप्शन। तो ऐसा हमारा कुछ फ़ोन है, इसको ओपन करते हैं यहाँ से। तो अब इसको यहाँ से हम हटा लेते हैं। तो ऐसा हमारा ये बहुत ही प्यारी लुक है इसकी, यहाँ से पूरा मतलब प्लेन है एकदम, ठीक है। और साइड में इसमें यहाँ पे दो ड्यूअल कैमरा आता है और एक फ्लैश है जो इनके बीच में है, ठीक है। एक सिम है, मतलब 2 सिम है इसमें, ठीक है। और इसमें कोई हमारे को हेडफोन जैक नहीं मिलता, फास्ट चार्जिंग के साथ ही हमारा आता है, ठीक है। और फास्ट चार्जिंग के साथ है, यहाँ पे माइक्स दे रखे हैं इसके। और इसमें हमारे को हेडफोन जैक नहीं मिलता, तो हमारे को डायरेक्ट ये वाली केबल लगा के इसको चार्ज करना पड़ेगा हेडफोन से कनेक्ट। तो चलिए इसे रीबूट करते हैं। तो इसको हम ये वाली भी एक बार देख लेते हैं। तो जो ये भी एक फास्ट चार्जिंग केबल ही है, ठीक है, और छोटी सी है काफ़ी। और यहाँ पे इसमें हेडफोन जैक आ जाता है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से जैसे चार्जर लगता है उसी तरीके से यहाँ पे इंसर्ट हो जाएगी, ठीक है। और उसके बाद हम यहाँ पे अपना हेडफोन वगैरह का जैक लगा के आराम से कुछ भी कर सकते हैं। तो इसको हम निकाल देते हैं। तो इसको मैं रीबूट कर लेता हूँ। तो हमने इसको रीबूट कर लिया है, ठीक है। और काफ़ी ज़्यादा सही है, इसमें फिंगर भी काफ़ी जल्दी से एक्सेप्ट कर लेता है। तो इसका ये पासवर्ड है, मैं टेम्परेरी है, मैं चेंज कर दूँगा। तो इसमें हमारे को कुछ ऐसा फंक्शन दिखता है, ठीक है। तो ऊपर से एक बार देख लेते हैं क्या आता है इसमें। तो यहाँ पे हमारे को ऐसा कुछ दिख जाता है, ठीक है। ये इसका डिस्प्ले है और यहाँ पे ब्राइटनेस आती है। ब्राइटनेस फुल करेंगे तो काफ़ी सही है इसमें ब्राइटनेस भी। पावर सेविंग मोड, टॉर्च वगैरह इसमें यहाँ पे है, और काफ़ी ज़्यादा ब्राइट है इसकी टॉर्च भी। तो इसको बंद करते हैं यहाँ से, ठीक है। और एक बार इसका साउंड भी चेक करेंगे। पहले इसका कैमरा देख लेते हैं एक बार। तो कैमरा आप इसका देख सकते हैं, काफ़ी सही इसमें क्वालिटी है। जैसे इसमें जो बैक कैमरा है वो 12+20 मेगापिक्सल का है, और फ्रंट 20 मेगापिक्सल का कैमरा है,
ठीक है। तो मैं इसको एक बार इसमें फ्लैश जला देता हूँ। तो आप देख सकते हैं काफ़ी सही है इसमें फ्लैश भी, और फ्रंट कैम करता तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो काफ़ी सही है ये, इसकी क्वालिटी भी बहुत सही है। और वीडियो करते हैं तो वीडियो में भी इसमें स्लो मोशन का मोड आता है, टाइम लैप्स आता है, ठीक है। तो स्लो मोशन करके एक बार देख लेते हैं। तो स्लो मोशन में आप देख सकते हैं, अगर मैं यहाँ पे हाथ हिलाऊंगा जल्दी और पॉज कर देता हूँ, तो अब आप ये वीडियो देख सकते हैं। मैं काफ़ी ज़्यादा धीरे होगा हाथ, इसको भी हम सेट कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है। तो इसमें ये बस यही था। और अब इसकी एक बार सेटिंग्स चेक कर लेते हैं। तो इसमें हमारे को ये सब दे रखा है, ठीक है। तो एक बार इसमें हम देख लेते हैं रैम वगैरह इसकी। तो दोस्तों ये 4GB वेरिएंट है इसमें, ठीक है। और इसमें 6GB भी आता है, और ये 64GB और 128GB आती है 6GB के साथ, ठीक है। तो यहाँ पे हमारी 15GB जो आई है वो यूज़ आई है इसमें, ठीक है। तो इसको अब हम साइड रखते हैं, और काफ़ी सही लुक है इसकी, पीछे से भी देखने में काफ़ी सही है, ठीक है। और कैमरा भी इसका बहुत सही है। तो एक बार इसमें यहाँ पे भी देख लेते हैं सिम का। तो ये इसका सिम टूल है, इसको भी निकाल लेते हैं जल्दी से। तो देखते हैं इसकी सिम कहाँ से, शायद से यहीं से है इसकी। यहाँ से इसकी सिम का जो स्लॉट है यहाँ से बाहर आ जाता है। तो आप देख सकते हैं एक मेमोरी कार्ड हम मतलब डबल सिम लगा सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो लगा देते हैं इसे इसमें। कर दो। तो इसको हमने यहाँ से ऐसे खोल सकते हैं, ठीक है। और एक बार इसमें और भी देख लेते हैं क्या क्या है। तो इसमें यहाँ पे एक फास्ट चार्जिंग का ये है अडेप्टर इसका, ठीक है। जो फास्ट चार्ज मतलब किसी के भी साथ इसमें अगर डाटा केबल दूसरी लगाए तो कोई भी चल जाएगा। और इसमें भी देख लेते हैं, इसमें कुछ ऐसा खास कुछ लिखा नहीं है, ठीक है। यहाँ पे है तो आप पढ़ सकते हैं इसमें। और ये खोल के देखते हैं एक बार इसमें क्या है। तो इसको मैं एक बार यहीं इससे खोल देता हूँ। तो इसको मैंने यहाँ से खोल दिया, और ये इसकी डाटा केबल है, ठीक है। तो इसको यहाँ से एक बार रिमूव करते थे। तो ये भी फास्ट चार्जिंग की है, ठीक है। और इसकी लेंथ सही है, बहुत मतलब ज़्यादा बड़ी नहीं है लेकिन ठीक है। तो एक बार इसमें यहाँ पे एक बार लगा के देखते हैं। तो ये लग चुकी है इसमें, और फास्ट चार्ज है, तो एक या आधे घंटे में फुल चार्ज हो जाएगा फ़ोन, ठीक है। तो इसमें अगर हम इसे लगाते हैं, ठीक है, और अगर ऑन करेंगे तो सिंपल जैसे नॉर्मल फ़ोन्स में होता है वही होगा। तो चलिए दोस्तों अपनी वीडियो बंद करते हैं। तो यार पार्सल हम सबको पता चल ही चुका है कि क्या है, वो एक फ़ोन है, ठीक है। और काफ़ी ज़्यादा ठीक है फ़ोन ये भी। हाँ इसमें कैमरा वगैरह बहुत सही है, लेकिन एक जो दिक्कत आती है एमआई के फ़ोन में, जैसा मैंने सुना है, क्योंकि एमआई का मैंने यूज़ तो किया है बहुत लोगों का, लेकिन वैसे अपना कभी यूज़ नहीं करा कि मेरे को पूरा पता हो कि क्या है क्या नहीं है दिक्कत उसमें। लेकिन जहाँ तक मैंने सुना है कि एमआई के फ़ोन की बैटरी जो होती है काफ़ी जल्दी गर्म हो जाती है ना, जिसकी वजह से उसकी ख़राब होने के चांसेस रहते हैं। लेकिन देखते हैं कि ये गर्म होती है कि नहीं। मेरे को तो लग नहीं रहा कि ऐसा कुछ गर्म होगी, क्योंकि थोड़ी बहुत देर मैं चलाया इसे लेकिन कुछ ऐसा फ़र्क नहीं पड़ा, और जितनी नॉर्मल फ़ोन की बैटरी गर्म होती है उतनी गर्म हो रही थी, ठीक है। तो अभी तक तो मुझे कोई दिक्कत नहीं आई है। तो चलिए इसे देखते हैं, और अगर कोई दिक्कत लगेगी तो मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। तो चलिए, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, और बताना आपको कैसा लगा ये फ़ोन, ठीक है। इसमें आपको और भी बहुत सारी वीडियोस अगर चाहिए तो लाइक करना ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। और सब्सक्राइब कर दो यार, चैनल बहुत धीरे धीरे बढ़ा रहे हो, ठीक है। सब्सक्राइब करो चैनल जल्दी जल्दी, ठीक है, तभी तो वीडियोज़ आएंगी रेगुलरली। तो चलिए सब्सक्राइब करना, चलिए तो बाय।